Morning everyone. Students, I hope you all are doing well at your places. So stay home and stay happy. Today I'm going to start with a new poem, The Voice of the Rain. See student, this is the third poem of your book and this poem is written by Walt Whitman. See, in this poem, the poet Walt Whitman writes of a conversation he once had with the rain. जो पोइट है इस पोएम में वॉल्ट विटमैन, वो एक अपनी कॉन्वर्सेशन के बारे में बताते हैं जो कि उनकी रेन से हुई है, बारिश से हुई है. ठीक है, ये जस्ट एक इमेजिनेशन है उनका कि उन्होंने रेन के साथ एनकाउंटर किया है. ओके, यानी कि वो बारिश से मिले हैं. सो द रेन वॉज फॉलिंग इन अ सॉफ्ट शॉवर. जो बारिश है, ओके, जो बारिश की रेन ड्रॉप्स हैं, दे जेंटली कम्स फ्रॉम द हेवन. ओके, एंड द पोएट आस्क्ड द रेन. जो पोएट है वो रेन से पूछता है, Who are you? And strangely the rain replies. जो रेन है, ठीक है, वो रिप्लाई करती है कि I am the poem of the earth. वो बताती है कि मैं अर्थ की पोएम हूँ. ठीक है, It says that it keeps rising forever out of the land and the bottomless sea. Okay, now जो ये अर्थ की पोम है, ये कहती है कि वो क्या करती है, वो एकदम कंटिन्यूसली जमीन पे और देन बॉटमलेस सी में पैदा होती रहती है. ठीक है, यानी कि बढ़ती रहती है. एंड देन इट राइजेस अनसीन टुवर्ड्स हेवन. और इसके बाद वो हेवन की तरफ चली जाती है, ऊपर उठ के हेवन की तरफ चली जाती है. देयर इट टेक्स अ वेग फॉर्म. वेग, VAGUE. वेग का मतलब होता है अजीब सा, जो क्लियर ना हो. ओके, दैट इज अनक्लियर. तो वहां पे ये कहता है कि दैट इट टेक्स अ वेग हिम, कि जब बारिश ऊपर चली जाती है हेवन में तो वहां पे एकदम क्लियर नहीं होता कि बारिश एक्चुअल में है क्या. ठीक है, इट चेंजेस ओनली इट्स शेप. बारिश ऊपर जाके अपनी शेप को बदल लेती है. इन इट्स एसेंस इट रिमेन सेम. और जो इसकी एसेंस होती है वो बिल्कुल सेम रहती है. ओके, ऊपर जाके बारिश अपनी शेप चेंज कर लेती है, देन उसकी एसेंस बिल्कुल सेम रहती है. देन इट कम्स डाउन द बाथ एवरीथिंग ऑन दिस अर्थ. देन जो पोएम है वो नीचे आती है, और जो जैसे ही वो नीचे आती है वो हर चीज को, जो भी चीज अर्थ पे है उनको नहला देती है. एंड इट गिव्स बैक लाइफ टू द अर्थ विच इज इट्स बर्थ प्लेस. और ये जो पोएम है, जब, ठीक है, जैसे पोम, जो अर्थ है, अर्थ की पोम क्या है, रेन. तो जैसे ही रेन धरती पर आती है तो वो हर चीज में एक जान डाल देती है. ओके, और हर चीज को एक नया जीवन दे देती है, जैसे कि अर्थ उनका बर्थ प्लेस है. एंड विदाउट इट द सीड्स वुड हैव रिमेन्ड मेयर शीड्स. कि अगर बारिश ना हो तो जो बीज हैं, ठीक है, धरती पे जो भी बीज पड़े हुए हैं वो सिर्फ बीज ही रह जाएंगे, वो स्प्राउट नहीं हो पाएंगे, यानी कि अंकुरित नहीं हो पाएंगे. ओके, सो द रेन सेज that it purifies the earth and makes it beautiful over and over again. तो अब जो बारिश कहती है, वो कहती है कि मैं जो अर्थ है मैं उसको अगेन एंड अगेन मैं उसको ब्यूटीफुल बना देती हूँ. ठीक है, अब यहाँ पे पॉइंट कहता है
कि द पोइट कंपेयर्स द रेन टू अ सॉन्ग। अ पोइट ने यहाँ पे रेन को एक सॉन्ग से कंपेयर किया है। ओके, एंड अ सॉन्ग राइजेस फ्रॉम द हार्ट ऑफ अ पोइट। एक ऐसा सॉन्ग जो पोइट के मन से निकलता है। द पोइट शॉवर्स इट्स स्ट्रेन ऑन द अर्थ। और पोइट जो है अपने जो उसके सुर हैं, स्ट्रेन्स मीन्स सुर, अपने सुरों का अर्थ पे शॉवर करता है, यानी कि बौछार कर देता है। एंड इट डजेंट मैटर टू हिम वेदर एनीवन पेज हीड टू इट और नॉट। और पोइट कहता है कि मैं जो एक बारिश का गाना गाता हूँ जो कि मेरे मन से निकलता है और ये पूरी अर्थ पे एक शॉवर कर देता है, एक अर्थ को भी एक गीत दे देता है। सो ये मेरे लिए मैटर नहीं करता कि कोई मेरे सॉन्ग को सुनता है या नहीं सुनता। आफ्टर द poet has sung his song, it settles back into his heart, which is its birthplace. अब जो poet है वो कहता है कि जब वो अपना गाना, अपना सॉन्ग ख़त्म कर लेता है, देन वो दोबारा से उसके हार्ट में सेटल हो जाता है, यानी कि उसके मन में समा जाता है, जो कि उसका मन उस सॉन्ग का बर्थ प्लेस है। Okay, the song keeps rising again and again from there and keeps the poet heart pure and beautiful. और जो poet है वो इस गाने को बार बार पैदा करता है, ठीक है, यानी कि बार बार अपने मन में इस गाने को लेके आता है। और ये जो सॉन्ग है ये पोइट के हार्ट को बिल्कुल प्योर एंड ब्यूटीफुल बना देता है। तो स्टूडेंट्स, tomorrow I'll explain this poem with the NCERT, and tomorrow I'll send the summary of this poem in the PDF form. Okay, thank you students and have a nice day.